क्या आप खांसी से परेशान हैं? घरेलू उपाय आपके लिए मददगार हो सकते हैं। शहद का उपयोग करें। 2 चम्मच शहद में 1 चम्मच नींबू या अदरक आकार से मिलाएं। इस मिश्रण को दिन में 2 से 3 बार पिएं। यह खांसी को कम करेगा। 3 चम्मच अदरक और इसके 1 चम्मच पुदीना उबालें। ठंडा होने पर इसमें शहद मिलाएं और रोज 1 चम्मच पिएं। काली मिर्च की चाय बनाएं। 1 कप गर्म पानी में काली मिर्च और शहद मिलाएं। इस चाय को रोज 1 से 2 बार पिएं। यह गले को राहत देगा। हल्दी वाला दूध भी फायदेमंद है। दूध में हल्दी मिलाकर दिन में पिएं। गुड़ को पी शक्कर प्याज के टुकड़े मिलाएं। इन उपायों से खांसी में राहत मिलेगी। स्वस्थ रहें और इनका सेवन करें।